11 दिन भाई, जैसा कि आप देख ही सकते हो हमारे छतरपुर का कितना बेहतरीन व्यू है। और हमारा भाई मिल चुका है हमें हॉस्टल के बाहर, और दोनों भाई हम लोग घूम रहे हैं अपने छत में, और ये व्यू का नज़ारे का मतलब अपने यहाँ का बहुत ही आनंद उठा रहे हैं। और देख ही सकते हैं कितनी ज़्यादा ही शांति है यहाँ पे। ये हमारा हॉस्टल है जहाँ पे हम लोग रहते हैं, और यहाँ पे ये देख ही सकते हो आप, बच्चे खेल रहे हैं अभी क्रिकेट, और हम लोग यहीं से देख के ही इंजॉय ले रहे हैं। और आप लोग भी इस चीज़ का मज़ा लीजिए। टाटा बाय बाय, मिलते हैं अगले बार ब्लॉग से। सब्सक्राइब करो।